नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है Redmi 9 Prime। और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं, वो भी ऑडियो के साथ, यानी अपनी वॉइस के साथ। तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग की फुल सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे पहले तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग ओपन करना है। जैसे यहाँ पे आपको कंट्रोल सेंटर में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाता है, ये रहा। अगर आपको यहाँ पे नहीं शो हो रहा है तो यहाँ पेन के निशान पे क्लिक करके यहाँ प्लस के निशान पे क्लिक करेंगे तो वो यहाँ पे आ जाएगी एप्लीकेशन। और यहाँ से जो हटाना है वो यहाँ पे माइनस के निशान पे क्लिक करेंगे तो वो यहाँ से हट के यहाँ आ जाएगा। तो यहाँ प्लस के निशान पे क्लिक करके यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग लेके आ जाएंगे और इसके बाद आप बैक कर देंगे। और इसके बाद ये रहा आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग। तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे आपको ऐसे दबा के रखना है तो पूरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग का सेटिंग आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे अब आपको क्या करना है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने के लिए नॉर्मली यहाँ पे क्लिक करना है, लेकिन इससे पहले आपको कुछ सेटिंग्स कर लेना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको रेजोल्यूशन सेट कर लेना है अपना, कि यहाँ पे आपको कितना रेजोल्यूशन चाहिए। जैसे हाई डेफिनेशन शूट करना चाहते हैं, मीडियम या फिर लो। तो यहाँ पे मैंने मीडियम कर रखा है। और इसके बाद वीडियो की क्वालिटी की बारी आती है। तो वीडियो की क्वालिटी आपको कैसी चाहिए, जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको 16 MBPS चाहिए, 8 MBPS या 24 MBPS, इस टाइप से आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। और इसके बाद ओरिएंटेशन की बारी आती है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका पोर्ट्रेट मोड में या फिर लैंडस्केप मोड में कैसा शूट होना चाहिए, इस टाइप से या फिर इस टाइप से, तो ये आप डिसाइड कर लेंगे। और इसके बाद साउंड सोर्स की बारी आती है। तो आप इस पर क्लिक करेंगे। अगर आपको म्यूट एकदम साइलेंट रिकॉर्डिंग चाहिए तो आप म्यूट पे क्लिक कर देंगे। अपना माइक अगर आप कुछ बोलना चाहते हैं तो माइक पे क्लिक रहने देंगे। और अगर आपको यहाँ पे सिस्टम का साउंड चाहिए तो सिस्टम के साउंड पे क्लिक कर देंगे। और इसके बाद फिक्स फ्रेम रेट पे अगर आपको क्लिक रहने देना है तो आप इस पर क्लिक रहने देंगे। और फ्रेम रेट इसका आप डिसाइड कर लेंगे ऐसे क्लिक करके कि 15 MBPS चाहिए, FPS चाहिए, या 24 FPS चाहिए, या फिर 30। तो मैं 30 FPS कर लूँगी। और इसके बाद यहाँ पे आपको अगर इसे ऑन रहने देते हैं तो इससे क्या होता है कि लॉक स्क्रीन जब आपका लग जाता है तो आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग एंड हो जाता है। तो यहाँ पे आप इसको ऑन ऑफ कर लीजिएगा अपने हिसाब से। और यहाँ पे आपका टच शो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, यहाँ पे टच शो करता है। तो अगर आपको टच शो करना है तो इसे ऑन रहने देंगे, अदरवाइज़ इसको ऑफ कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको बैक कर देना है। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने के लिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे ऐसे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको छोटा सा टैब ओपन होके देखने को मिल जाएगा। आपको इस पर दोबारा से क्लिक करना है और इसके बाद इस पर टाइमर आ जाएगा। और अब आप अपना स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लीजिएगा और इसके बाद दोबारा से इस पर क्लिक करके इसको बंद कर देंगे। तो आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे सेव हो चुकी है और ये आपको आपकी गैलरी में देखने को मिलती है। तो गैलरी आप ओपन कर लेंगे। तो गैलरी में जाने के बाद ऐसे स्लाइड करेंगे और ये रही आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग। आप इसे प्ले करके देख लीजिएगा। हेलो हेलो। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वॉइस के साथ मैंने आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके दिखा दी है। तो इस टाइप से आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे भी देखने को मिल जाती है। जब आप इसे दबा के रखेंगे तो यहाँ से आप डायरेक्टली जा सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे और यहाँ से इसे डिलीट भी कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग कर सकते हैं। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा।